हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 Lite एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन में स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ना ऐप्स का ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा है, इसे सिलेक्ट करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे ना, तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा एंड्रॉइड सिस्टम पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको क्लियर कैच पे सिलेक्ट करना है, तो इससे आपका कैच के सामने डेटा ये जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर है, स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण उसमें साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है, देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर ना, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए, हो सकता है आपके मोबाइल फोन के ना हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है ना।